जी अस्सलाम वालेकुम व्हाट्सअप गाइस लुक एट दिस। ये राड मेरे लगे हैं, 4 का सेटअप लगाया मैंने। पहले भी बताया कि पर्ची सर्ची का यहाँ पे अभी फिल वक्त कोई रोला शोला नहीं। फिशरी डिपार्टमेंट से बंदे आते हैं, पूछते हैं कितनी राड लगे हैं जी आपके। आप कहते हैं जी 5 राड या 6 राड। वो कहते हैं 6 राड 600 रुपया, 8 राड 800 रुपया, 5 राड 500 रुपया। फिल वक्त ये पोजीशन चल रही है। भी ठेकेदार के हैंड ओवर नहीं हुआ पर्ची का निज़ाम। फिल वक्त फिशरी डिपार्टमेंट से बंदे आते हैं, वो पर्ची काट रहे हैं। जहाँ तक मुझे ख़बर है सुबह अब पता चलेगा जब कोई आएगा पर्ची काटने या कोई आएगा पर्ची वाला, तो सुबह आपको बताएंगे। ये मेरे राड लगे हैं, वो लाइव चाल आपको दिखा रही हैं। वो कोने वाले राड पे चाल हो रही है, लेकिन अभी चाल का कोई समझ नहीं आ रही कि किस तरह, क्योंकि हारिस भाई के बकौल कि यहाँ की मछली ज़्यादा टिप को बेंड नहीं करती, बस ऊपर टिप जोड़ देती है और वो विद इन सेकेंड्स आपको राड की हुक करवानी होती है। बहरहाल अभी तक कोई ख़ास चाल नहीं मिली। अभी अभी राड कास्ट किए हैं। ये हारिस भाई के राड लगे हैं 4 फोल्डिंग राड वो यूज़ कर रहे हैं मैं 2 पीस। और आगे ये इनके शागिर्द हैं 2 राड, ये आगे वो 1 2 3 4 राड आगे मज़ीद इन्हीं की पार्टी है, इन्हीं के शागिर्द हैं, उनके राड लगे हैं। मैं वो कोने पे हूँ, उसके साथ हारिस भाई और ये आगे। और ये फिर आगे एक और पार्टी आगे बैठेगी, वो यहाँ पे आके बैठेगी। तो क्या कहते हैं उसे, हम बैठे हुए हैं तरबेला डैम और 6 नंबर और 16 नंबर कैंप का नाम ले रहे हैं। ये जगह फर्स्ट टाइम मैं इस तरफ आया हूँ। इससे पहले हम वो उधर अगवान बस्ती, ये भी अगवान बस्ती कहलाता है क्योंकि इस तरफ अगवानी बहुत रहते थे। ये देखिए उनके घर शर तोड़े हुए हैं, गिराए हुए हैं, क्योंकि अगवानियों को यहाँ से पाकिस्तान से एग्ज़िट किया गया है। तो ये उनके रहाइश वगैरह थी, में भी कब्ज़ा किया उन्होंने जगह वगैरह पे। तो फिल वक्त अपडेट आपको ये दूँ कि ये 16 नंबर कैंप है और शिकार हर किसी को नहीं हो रहा। डर आता है जिसके राडों के आगे आके ठहर जाए उसको गेम स्टार्ट हो जाती है। फिल वक्त ये जहाँ पे हारिस भाई हैं और मेरे अड्डे लगे हैं, ये तकरीबन सेम है पॉइंट। और इस पॉइंट से मछली उठाई गई है आज। कल रात पार्टी बैठी हुई थी, उन्हें यहाँ से बाइट मिली है। और साथ वाले पॉइंट पे मैं बैठा हूँ। आगे देखते हैं क्या कोई खुदा खैर करे शिकार होता है नहीं होता। फिल वक्त आधा एक घंटा में भी हुआ है या 15 मिनट हुए होंगे, 15 मिनट हुए होंगे राड कास्ट किए हुए। बाइटें हल्की फुल्की चालें मिली हैं, लेकिन जिसे कहते हैं कंफर्म बाइट वो नहीं अभी तक मिली। चेक करते हैं फिल वक्त, आगे आपको आस्ता आस्ता अपडेट देते हैं। और जिसको इस पॉइंट का रास्ता चाहिए होगा वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट फर्दर मेरी वीडियो आएगी, हारिस भाई ने बनाई हुई है वो वीडियो। तो वो जब मुझे सेंड करेंगे, क्योंकि वो फ्रंट सीट पे वो बैठे हुए थे, तो उन्होंने वीडियो कैच की है, तो वो मुझे सब शेयर करेंगे। तो फिर आपके साथ शेयर की जाएगी, मेरे यूट्यूब चैनल पे अपलोड होगी। तो चैनल को जो भाई नए हैं वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते जाएगा। फर्दर आपको अपडेट भी देंगे जैसे कोई चाल मिलती है। ट्राईपोड आज फिर मैं भूल गया हूँ घर, इधर ट्राईपोड की ज़रूरत पड़नी थी क्योंकि बहुत सारी पार्टियाँ, 1 2 3 4 पार्टियाँ तकरीबन 5 बैठेंगी। हर एक की बाइट आपको मैं ज़रूर दिखाता, शेयर करता। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते जाएगा। आपका होस्ट वकार वंस अगेन एक बार फिर वीडियो के साथ बने रहिएगा, दुआ में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़ जी। अस्सलाम वालेकुम व्हाट्सअप गाइस। ये जी आ गए हैं 16 नंबर कैंप, बड़ा नाम सुना था। तो अभी ये भाई दाना निकाल रहे हैं, चेक करें। साइज़ छोटा लग रहा है नारायण का, आधा किलो 3 पाव। बीच में 1 2 बाइट कोई बड़े साइज़ की लग जाए तो लग जाए। ये चेक करें, ये दाना निकाल रहे हैं नारायण। अच्छे साइज की नारायण लगी है जी। इधर भी बाइट मिली है। इधर देखते हैं क्या कोई सीन है। हारिस भाई वो आगे गए हैं, देखें उधर
होने पे ये जा रहे हैं हारिस भाई के साथ आया हूँ मैं आज, और देखते हैं क्या कुछ सीन रहता है। बहरहाल फिल वक्त तो कोई अपडेट नहीं है, जगह नहीं मिल रही। ये सारी एक ही पार्टी नहीं है, मुख्तलिफ बंदे बैठे हैं लेकिन एक दूसरे के साथ जुड़ के बैठे हुए हैं। और ये साइज़ ज़्यादातर जो लग रहा है वो साइज़ यही लग रहा है, ये वाला नारायण का साइज़ लग रहा है। और पर्ची की बात करूं तो सुनने में आया कि पर्ची अड्डों के हिसाब से है कि अड्डा आपके कितने राड लगे हुए हैं, 500 रुपया ले लें, 700 रुपया ले लें, 800 रुपया ले लें, फ़ी राड के हिसाब से नहीं है। जो मुझे इन्फॉर्मेशन है जो वो एक और राड जुड़ गया, ये देखिए भाई का एक और राड जुड़ गया। कीड़े पे भी गेम हो रही है और गेम हो रही है आपकी अंतड़ियों पे भी। ज़्यादातर लोग कीड़ा और अंतड़ियाँ ही खेल रहे हैं। और शॉर्ट खेल रहे हैं लोग, ज़्यादा लॉन्ग नहीं खेल रहे। ये चेक करें, धंधा खजाना निकाल रहा है। जो भाई चैनल पे नए हैं वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। अभी तरबेला डैम आए हुए हैं, अभी तक हमें कोई पॉइंट नहीं मिला जिस पॉइंट पे बैठे हैं। अभी डिसाइड कर रहे हैं हारिस भाई, क्योंकि गैदरिंग इकट्ठी करनी है, सब ने 3 राड लगाने हैं, 3 बंदे ने पार्टियों ने गेम करनी है या 4 ने करनी है। एक मैं तो हूँ ही हूँ, हारिस भाई हैं 2, एक ये भाई आए हुए हैं 3, एक हारिस भाई के साथ गए हैं 4 बंदे गए हुए हैं। और पॉइंट जो सुनने में आया वो ज़्यादा ये वाला चल रहा है। दाना बाइट हो गई है। पहले अच्छे साइज़ की नारायण लगी है इन्हें, अभी ये दूसरी भी तकरीबन किलो को टच हो रही है। अच्छे साइज़ तो अमूमन कम नहीं लग रहा, ज़्यादातर 3 पाव आधा किलो का लग रहा है। बीच में कोई इधर भी किसी को बाइट मिली है शायद, कोई कह रहा गई 2 नंबर। तो जो भाई इस एरिया का रास्ता जानना चाहते हैं वो ज़रूर साथ बने रहिएगा वीडियो में। हारिस भाई ने वीडियो बनाई है क्योंकि फ्रंट सीट पे वो बैठे होते हैं। ये एक और राड जुड़ गया भाई का, 3 इकट्ठे। अच्छी गेम हो रही है। तो नहीं नारायण थी वो भी फिर साथ वाला भी राड जुड़ रहा है उनका, वो जुड़ गया। ये भी अच्छा उसके साथ है, हाँ उसके साथ है, डोर साथ है, लेकिन साइज़ ये भी अच्छा लग रहा है। राड की बेंडिंग बता रही है, दाना साइड मार है अच्छे राड भाई के। हाँ नहीं ये नारायण है जी, हाँ ये रहू लग रहा है, कोई साइड मार है ना। चेक करें भाई, दाना निकाल रहे हैं और अच्छा साइज़ लग रहा है क्योंकि राड की बेंडिंग जो वो बता रही है कि साइज़ ठीक होगा। अच्छा फाउल रुका हुआ जिसकी वजह से जोर ज़्यादा लग रहा था, है नारायण ही है ये भी। फाउल स्लो खेल रहे हैं, सोना साइज लगता है जी। अस्सलाम वालेकुम, व्हाट्सअप गाइस। रात का अंधेरा छा गया है जी, सूरज को अंधेरे ने अपने ऊपर फोकियत हासिल कर ली है। तो तरबेला बैठे हुए हैं, कोई चाल नहीं हुई जब से आए। चालें हुई हैं लेकिन बाइट कोई नहीं मिली, मिस बाइट मिलती रही हैं।
चालों की। तो ये चेक करें, आज बारबेक्यू हारिस भाई के साथ बारबेक्यू कर रहे हैं। क्यों जी हारिस भाई, ठीक ठाक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी। ये चेक करें। और आज शाहजी भी आएंगे, शाहजी इनके फ्रेंड हैं, वो उनके वालिद साहब, और ये इनके शागिर्द आगे हारिस भाई के, और ये इनके दोस्त आगे। तो बारबेक्यू कर रहे हैं आज, फुल टाइम एंजॉय है। एंजॉय जी। बस एक थोड़ी सी कमी थी कि कोशिश की थी मछली लग जाती तो फ्राई होती वो भी साथ, वो भी इंशाल्लाह इंशाल्लाह जी, सवेरे सवेरे ज़रूर वो भी करेंगे। तो अब आज अभी फ़िल वक्त बारबेक्यू का प्रोग्राम किया हुआ है हारिस भाई ने अरेंज। बारबेक्यू करते हैं और मुंह में पानी भी आता जा रहा है, बहुत सा किस्म की भूख लगी हुई है। दोपहर से सिर्फ एक पराठा ही खाया हुआ है। तो चेक करते हैं अभी आपको, जब फ्राई हो जो बारबेक्यू बन जाएगा फिर दिखाते हैं क्या गोल्डन कलर आया हुआ है। ये चेक करें मसाला कैसे खूबसूरत लगा हुआ है। और अभी देखते हैं क्या कुछ सीन है। सुबह आपको अपडेट भी देंगे तरबेला की। अभी हम 16 नंबर कैंप पे आए हुए हैं, अगवान बस्ती। ये भी अगवान बस्ती कहलाता है, लेकिन कैंपिंग जैसे कैंप के नाम दिए गए थे अगवानियों को, ये उस तरह ये 16 नंबर कैंप है, यहाँ पे शिफ्ट किया गया था। ये भी राड लगे हैं, उधर भी अड्डा लगा हुआ है। ये हारिस भाई के हैं, वो कोने पे मेरे राड है। देखते हैं अभी सुबह चारा तकरीबन मैं करवाऊँगा 2-1 बजे रात को या 2:30 बजे के करीब। सुबह देखेंगे फिर गेम होती है नहीं होती, खुदा खैर करे। तो दुआ में याद रखिएगा। जो चैनल पे नए हैं वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते जाइएगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आती होगी। दुआ में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़। ये चेक करो जी जनाब, खूबसूरत व्यू। हारिस भाई इस पे एक वीडियो बनाए ज़रा सी टिकटॉक के लिए। मेरे लिए छोटा सा वो उस इस तरह बनाए, इस तरह सीधा खूबसूरत व्यू आ रहा है जी। अस्सलाम वालेकुम, व्हाट्सअप गाइस। सवेरे सवेरे का टाइम, राड कास्ट कर दिए। 6 राड मैंने अब लगाए हैं। रात को 4 राड खेल रहा था, अभी 6 राड पे आ गया हूँ। 1 ये, 2 ये, 3 ये, 4 ये, 5 ये और 6 ये। वो कोने वाले राड पे चाल हो रही है, रिंग वाले पे। ये लाइव चाल आपको दिखा रहे हैं। पता नहीं इस पर क्या लगता है क्या नहीं लगता। इससे पहले भी इस पर चाल हुई थी, हुक करवाई है, लेकिन हुक नहीं हुई। लेकिन आगे जो है वो बूटी बहुत ज़्यादा है। जब भी मैं राड वापस ताज़ा करने के लिए खींच रहा हूँ तो बूटी बहुत आ रही है, यानी घास बहुत आ रहा है। क्योंकि अभी घास नीचे से जला नहीं है पानी की वजह से, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। बाइट भी थोड़ी सी लेट मिल सकती है। मे बी मछली को चारा नज़र आए या ना आए, लेकिन कोशिश यही है कि हर 10 मिनट के बाद 5 मिनट के बाद मैं अपने राड ताज़ा करूँ और अच्छा फ़ायदा उठा सकूँ इस चीज़ से। क्योंकि नीचे घास है, घास में बाज़ जगह अच्छी जगह पे चारा मेरा गिरेगा, बाज़ जगह नहीं अच्छी जगह पे गिरेगा। तो इसलिए कोशिश ये होगी कि मैं जल्द से जल्द राड ताज़ा करूं। अकेला हूं आज, और साथ ये हारिस भाई, झंडा इन्होंने लगा लिया है। ये चेक करें, आज हारिस भाई हमारे साथ खेल रहे हैं। हारिस भाई के साथ बल्कि मैं आया हूँ, इनके साथ मैं खेल रहा हूँ। ये 1 2 3 4 का अड्डा हारिस भाई ने लगाया हुआ है और 6 का अड्डा मैं बीच में से अगर गेम तेज़ स्टार्ट हो जाती है कम कर दूंगा, लेकिन बैकअप के लिए पीछे राड रखूँगा, ताकि अगर मछली लग जाती है तो उसे निकाल के दूसरा जो बैकअप पे रखा होगा राड वो बीच में कास्ट किया जा सके। तो दुआओं में बने रहिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। जो चैनल पे नए हैं वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी करते जाइएगा। और ये हम बैठे हुए हैं तरबेला डैम 16 नंबर कैंप पे हैं। खुदा करे कोई अच्छा शिकार हो, अच्छा शुगर मेला हो जाए, फिर आपको अपडेट देते हैं। ये चेक करें, लाइव चाल है। ये काफ़ी देर से छेड़ा छाड़ी हो रही है, लेकिन प्रॉपर इसने टिप नहीं जोड़ी। मे बी गेम लेट स्टार्ट हो, मे बी जल्दी हो। बकौल हारिस भाई के लास्ट टाइम जब ये आए हैं यहाँ पे शिकार के लिए, तो इस पॉइंट पे नहीं था ये बैठे। अभी ये नया पॉइंट बना है, पानी अप हुआ है तो ये पॉइंट बना है। हमें पॉइंट नहीं मिला, हालांकि 3 बजे हम पॉइंट पे थे। ये लास्ट टाइम वो सामने वाले पॉइंटों पे बैठे थे। ये जगह गाड़ी खड़ी है, ये इस जगह इससे आगे बेल्ट वाले बेड पे बैठे थे। अच्छा बेड थे, वो कह रहे थे ग्राउंड वाले ग्रासी बेड थे। आज हम इधर बैठे हैं, देखते हैं क्या कोई शुगर मेला होगा। जैसे कोई बाइट मिलती है मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जब हम आए थे उस वक्त
3 राड इकट्ठे भाई के चले थे, वो मैंने वीडियो बनाई थी, आपको दिखाई भी है। तो दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह खुदावंद ने फजल किया, खुदावंद ने अपना रहम हम पे किया तो अच्छा शिकार देगा, अच्छा रिस्क हमारे नसीब में होगा। तो आगे वीडियो के साथ बने रहिएगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। उम्मीद है कि मैं आज फिर ट्राईपॉड भूल गया हूँ, हालांकि निकाल के रखा था, किट में डाल भी दिया था, लेकिन फिर भूल गया हूँ लाना। उसमें किट में थोड़ी सी प्रॉब्लम कर रही थी, उसकी ट्राईपॉड का स्टिक अटक रही थी, तो मैंने कहा बाद में रखता हूँ इसे, तो उधर ही पड़ा ही रह गया। और ये चेक करें भाई, बीच में घुस फ्लावर डैम वाला सीन, बीच में घुस के मार रहे हैं, राड कास्ट कर रहे हैं। तो उम्मीद है आपको अच्छी रिपोर्ट देंगे। दुआ में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़ जी। अस्सलाम वालेकुम, व्हाट्सअप गाइस, एक बार फिर आपका होस्ट वकार तरबेला डैम पे आए हैं। ये लाइव चाल हारिस भाई को बोलूँगा कि अगर राड चल पड़ता है तो उठाइएगा। व्लॉगिंग करता हूँ मैं आपके लिए। बैड लग हुई है 2 दफ़ा मेरे साथ आज। एक दफ़ा जाली मैंने उस तरफ बांधी है, तो शायद यहाँ पे एक बहुत बड़ा कछुआ वगैरह है, जिसे आप जलपातर भी कहते हो, वो चीज़ थी यहाँ पे। वो आई और उसने एक तरफ से जाली, शायद मुझे ये लगा कि शायद मेरी जाली पुरानी होगी, इस वजह से वो कट गई है, फट गई है, ज़ोर मारा मछली ने। तो वहाँ से मैं जाली को निकाला है, तकरीबन 4 दाने वहाँ से मिस हो गए सवेरे। फिर वहाँ से हारिस भाई से मैंने ली है फिर जाली, कि अपनी जाली दें, मैं उसमें सेव करता हूँ। फिर यहाँ पे हमने सेव किया इस जगह पे। तो यहाँ पे अभी क्लोजिंग टाइम था, तकरीबन क्लोज़ करने वाले थे, तो यहाँ से भी जाली कट गई है और यहाँ से अच्छा खासा, और शायद अभी हुआ क्यों, हार्डली मैं 5 से 6 मिनट पहले यहाँ पे कास्टिंग कर रहा था और खाना खाने गया, वहाँ से तकरीबन 10 मिनट लगे होंगे। 10 मिनट के बाद मैंने आके बाइट मुझे मिली है, उसको सेव करने के लिए मैं आया हूँ। तो मैंने कहा जाली में फिर दाने कम हो गए यार, तो मैंने इन्हें बताया कि वो जाली फिर फट गई है। तो ये आज का स्कोर है मेरा, अच्छी खासी फटी थी। हाँ, तो तकरीबन 12-13 का दाने जो मेरे मिस हुए हैं, और एक अच्छे साइज़ की नरैन भी लगी है। बहुत खूबसूरत गेम हुई है। बस हाँ, खुदा की शायद यही मर्ज़ी थी। और क्या कहते हैं, हारिस भाई को भी गेम हुई है साथ, वो भाई ये देखें, ये दिखाएं, ये देखें, ये जाली सारी टोटल इतना, और ये देखें, ये अभी भी ये जैसे किसी चीज़ ने कुतरा हुआ है। ये देखें, ये और इसी तरह अगर आप भी आते हैं, ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप भी जब आएँ तो अपनी जाली को पेतले पानी पे रखें, ताकि आपको पता चलता रहे, या साफ़ पानी में रखें ताकि आपको पता चले कौन सी चीज़ आ रही है, क्या हो रहा है यहाँ पे नीचे। यहाँ पे एक बैड लक मेरी ये भी है कि गहराई है, एकदम से नीचे गहरा पानी है। तो जब जाली उसमें जल्दी जाती गहरे पानी में ना, तो वहाँ से वो नीचे से आता है, काम करके चला जाता है। क्योंकि यहाँ पे जाल पट्टी भी लगती है, रात दिन लगती है, तो वो जाल पट्टी से ही मछली खाता है, और उसे आदत पड़ गई हुई है कि ये इस तरह के काम कर लेता है वो। तो दुआओं में याद रखिएगा। आपका होस्ट वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो के रास्ते की वीडियो भी लगाएंगे आपके लिए। सॉरी बाय मिस्टेक, आज ट्राईपॉड मैं नहीं ला सका, सारी चालें आपको दिखाते, लाइव चालें दिखाते, लेकिन एक चीज़ आज फिर मेरी वीडियो से सीखी है आपने कि जब भी जाली सेव करें, ख़ासकर इस तरह बड़े पानी पे जब आएँ, तो गहराई वाली जगह पे ना करें, बल्कि ऊपर वाले पेतले पानी पे रखें। यहाँ शायद इधर ऐसा ज़्यादा मुमकिन है कि इधर वो कच्छू वगैरह ज़्यादा हैं, तो इस वजह से प्रॉब्लम क्रिएट हुई है मेरे साथ। तो बहरहाल जो भी है, डिसहार्ट बहुत हुआ हूँ कि यार इतनी मेहनत के बाद फिर वही 4 दाने या 5 दाने मुझे बाइट मिली है। तो इंशाल्लाह फिर एक नए व्लॉग के साथ मिलेंगे। वीडियो के एंड पे मैं रास्ते की वीडियो लगाता हूँ, आपने वो ज़रूर देखनी है, और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करते जाइएगा। दुआ में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़ जी। अस्सलाम वालेकुम, व्हाट्सअप गाइस, एक बार फिर अब रावल डैम नहीं, तरबेला जा रहे हैं, और ये हारिस भाई के साथ आए हूँ आज मैं। ये उनकी गाड़ी शाड़ी है, अंदर अभी स्टे किया, चाय भी पी रहे हैं। वो सामने हारिस भाई बैठे हुए हैं, ये सामने हारिस भाई भी हैं, सारे ही हैं, अभी इंजॉय कर रहे हैं यहाँ पे, खाना शाना खाएंगे, और सॉरी चाय पीने के बाद आगे सफ़र तय करेंगे। तो फिल वक्त स्टे किया थोड़ी देर के लिए,
अभी जा रहे हैं तरबेला डैम जाके आपको अपडेट देते हैं कि आपको सीन रहता है। जी इस वक्त हम होटल से चाय वगैरह पीने के बाद गाड़ी में बैठ के ये हम आए हैं जी हसन अब्दाल की तरफ से, ठीक है। और ये हम जा रहे हैं पनिया वाली साइड में। अगर आपको कोई मुश्किल परेशानी आए तो परेशान नहीं होना, बल्कि आपने मेरी पुरानी एक वीडियो देख लेनी आगे, चूँकि वीडियो बनाते हैं आपके लिए। ये कंटिन्यूसली चलते जा रहे हैं इसी रोड के ऊपर, पक्का रोड है। और ये हमारे लेफ़्ट साइड पे ये जो बोर्ड आ रहा है ये इसके साथ ही पनिया है। आगे थोड़ा सा आगे जाके पनिया आएगा। थोड़ा सा यहाँ पे स्टे भी करेंगे, कुछ चीज़ें रह गई थी हमारी, ऑयल रह गया था और दूध वगैरह रह गया था, वो परचेज़ करके फिर आगे की तरफ निकलेंगे हम। और क्या कहते हैं, आपको साथ साथ मैं गाइड भी करता रहूँगा कि कौन सी जगह पे क्या चीज़ है। यहाँ पे हम स्टे करेंगे, गाड़ी को रोकेंगे थोड़ी देर के लिए। जहाँ पे पिकअप खड़ी है इससे थोड़ा सा आगे उल्टे हाथ पे मेरे लेफ़्ट साइड पे अगर देखें तो चौकी नज़र आ रही होगी। हाँ ये है, इसके सामने ये वाला होटल है। होटल के सामने उल्टी साइड पे ये चेक करें, ये पनिया का बोर्ड लगा हुआ है। रेड कलर की बिल्डिंग आएगी, आपने समझ जाना है कि ये पनिया का बोर्ड आ गया। इस तरफ अगर जाते हैं ना तो ये आएगा खजूर वाले पॉइंट, इस तरफ आते हैं तो हमने अभी सीधा जाना है, क्योंकि आज हम जा रहे हैं 16 नंबर कैंप तरबेला। 16 नंबर कैंप वो भी अगवान बस्ती कहलाती है, क्योंकि जब अगवानियों को हम हिजरत करी वो पाकिस्तान आए थे तो हमने उन्हें इधर कैंप बनवा के दिए थे। तो इसलिए तकरीबन ये सारी चीज़ें, सारी एरिया अफगान बस्ती वगैरह के नाम से जाना जाता है। अभी हम 16 नंबर कैंप जाएंगे तो वो ये सीधा जाएंगे तो जो उल्टे हाथ पे पहला मोड़ आएगा बाईपास क्रॉस करने के बाद, ये बाईपास आ रहा है, ये सामने नज़र आ रहा होगा आपको बड़ा सा ब्रिज, ये है जी बाईपास, इसको क्रॉस करना है। अब मैं यहाँ पे थोड़ी सी वीडियो को रोकता हूँ, फिर आपके लिए बनाता हूँ, इस पे एरो वगैरह लगा दूँ, आपको समझ आए कि क्या होने वाला है यहाँ पे। जी गाइस ये उल्टे हाथ पे जैसे बाईपास करेंगे, ये जहाँ पे कैरी डब्बा खड़ा है ना, इससे हमने उल्टे हाथ हो जाना है। अगर हम सामने वाले रोड से आते तो हमें राइट होना पड़ना था। अब क्योंकि हम हसन अब्दाल वाली साइड से हैं तो हमें उल्टे हाथ होना पड़ा। और ये सबसे बड़ी परेशान होगी यहाँ पे, ये सर्विस स्टेशन है, ट्रकों का सर्विस स्टेशन है। और ये वाला रोड आपने सीधा ऊपर की तरफ ले लेना है, ठीक है। जब ये ऊपर आएंगे तो ये आगे से 2 रोड हो जाएंगे, ये 2 रोड हो जाएंगे, आपने परेशान नहीं होना, इसी रोड को पकड़े रखना है। और अपने राइट साइड पे जो आपका राइट साइड बनेगा ना, उस तरफ को रुख कर लेना है, फेस उस तरफ को कर लेना है। ये सामने से जिधर से गाड़ी आ रही है इस तरफ को आपने अपना रुख कर लेना है गाड़ी का। वापसी आते हुए आपने यही रोड ऊपर की तरफ से जा सकते हो, लेकिन अभी फ़िल वक्त आप क्योंकि 16 नंबर कैंप जा रहे हो तो आपने ये वाला रोड लेना है ऊपर चढ़ने के लिए, रोड के ऊपर मेन पे। तो तकरीबन 3 किलोमीटर आगे जाके, 3-3.5 किलोमीटर आगे जाके आपको बोर्ड एक 4 नज़र आएगा और यू टर्न नज़र आएगा, ब्रिज सा नज़र आएगा दोबारा से। तो वो जब आएगा फिर आपको बताते हैं। ये देखें हम वहाँ तक पहुँच आए हैं और ये बोर्ड लगा हुआ है, इस बोर्ड को आपने निशानी बना लेना है और ये यू टर्न है। और इससे आगे थोड़ा सा आगे जाएंगे तो ये देखें दोनों तरफ आगे खंबे आगे, और सबसे बड़ी निशानी कि यहाँ पे स्विमिंग पूल बना होगा। ऊपर पुल के ऊपर नहीं जाना, बल्कि आपने उल्टे हाथ से नीचे चले जाना। ये स्विमिंग पूल की निशानी आपने रख लेनी है कि स्विमिंग पूल वाली साइड में हमने जाना है। और इससे 3 रोड हैं, अब 3 रोड, एक सामने वाले रोड में नहीं जाना, बल्कि अब हमने ये जिधर कैरी डब्बा जा रहा है इधर नहीं जाना, बल्कि हमने इस तरफ उल्टे हाथ पे टर्न हो जाना है। और इधर सामने सादिक मार्बल की ये चेक करें, सादिक मार्बल की फैक्ट्री है, ठीक है। ये फैक्ट्री से सीधा ये रोड आप छोड़ना ही नहीं है, आपने कहीं आगे भी छोड़ना ही नहीं है। ये तकरीबन 4 किलोमीटर आगे होगा, 4-4.5 किलोमीटर आगे बिल्कुल पानी पे जाने के लिए रास्ता है। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा ताकि आपको परेशानी मुश्किल ना हो। ये वीडियो बनी है हारिस भाई के मोबाइल से, तो मैं उसके ऊपर अपनी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ ताकि कॉपीराइट का इशू ना बने। तो जो भाई चैनल पे नए हैं वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते जाइएगा। दुआ में याद रखिएगा। अगर अगवान बस्ती खजूर वाले पॉइंट भी देखना चाहते हो तो वो मेरी पुरानी वीडियो देख सकते हैं, वो भी आपको मिल जाएगी। पूरे रास्ते की वीडियो बनाई है, वो मैंने अपने मोबाइल से बनाई हुई है और हर चीज़ डिटेल से बताई हुई है वहाँ पे। ये हम तकरीबन पानी वाले पॉइंट पे आ गए हैं। ये अगवान बस्ती है,
यहाँ से आगे उल्टे हाथ हम टर्न हुए थे, जहाँ पर रोड वो ख़त्म हुआ था ना, पक्का रोड, वहाँ से हम उल्टे हाथ सीधे हाथ हो गए, सॉरी सीधे हाथ हो के तो ये गिरे हुए आपको मकानात नज़र आ जाएंगे। तो कोशिश करें आप दिन में आए, रात के टाइम ना आए। सुना है कि यहाँ पे लूट मार भी हो जाती है अक्सर शिकारियों के साथ, ख़ासकर जब वो अकेले आ रहे होते हैं। जिसके पास असला होता है वो फिर अकेला भी हो और उसके सामने 5 बंदे भी हों, उसके साथ कुछ भी अनहोनी हो सकती है। असले के साथ आदमी वैसे ही खामोश हो जाता है कि मसले मसाइल ना हो जाए, कोई चला ना दे। डरता तो कोई आदमी नहीं है, लेकिन अपनी जान की नहीं परवाह, बल्कि जो पीछे छोड़ के आए होते हैं उनकी परवाह होती है। उनके लिए यादें बुरी यादें रह जाती है फिर हमारी। तो कोशिश करेंगे टाइम से शिकार के लिए निकले। तो जैसे पॉइंट पे पहुंचते हैं आपको वीडियो ये तकरीबन हमारे उल्टे हाथ में पानी स्टार्ट हो गया, वो फ्रंट में नज़र आ रहा होगा पानी। ये है जी 16 नंबर कैंप। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करते जाइएगा, आपके सपोर्ट की सख्त ज़रूरत है भाई को। तो इसलिए कोशिश करें भाई, आपके सब्सक्राइब करने से कोई फ़र्क तो नहीं पड़ना, लेकिन आपकी एक सपोर्ट और एक कमेंट्स दिल को खुशी दे देता है कि कुछ आपके लिए अच्छा किया जा रहा है। जिस तरफ ये रोड टर्न हो रहा है आपने उसी तरफ जाते रहना। ये एक शिकारी आए हैं, बाबा जी इनके हाल चाल पूछते हैं क्या कोई अपडेट है। तो ये बता रहे हैं जी हमें कि अच्छा शिकार हो रहा है, लेकिन मेन पॉइंट पे जो बंदे बैठे हुए हैं वो पॉइंट दे नहीं रहे। तो जो इससे पहले गुजर के गए उनके बारे में कह रहे हैं उन्हें अच्छा शिकार हुआ, मुझे कोई शिकार नहीं हुआ, सिर्फ 2 दाने लगे थे। तो खुदा ताला हर एक को इज़्ज़तों से नवाजे, अच्छा शिकार दे। तो आगे जाएंगे। एक चीज़ मैं और बता दूं कि यहाँ से आपने जो रास्ता है ना, इससे लेफ़्ट होते जाना, कहीं आगे पीछे हुए तो ये ना हो कि आप गुम जाएं। तो यहाँ से थोड़ा सा आगे जाएंगे और मस्जिद आएगी, वहाँ पे बोरिंग हैंड पंप लगा हुआ है, हैंड पंप से हम पानी शानी भरेंगे और फिर आगे जाएंगे। ये जी कोई और शिकारी मिल गए हैं, आगे हुए के जानने वाले थे। तो ये जिस तरफ रास्ता जा रहा है आपने उसी तरफ जाना है, इसलिए कोशिश करें कि रात के टाइम ना आइएगा। अगर लेट हो गया तो अपना प्रोग्राम आपने कैंसिल कर देना है, और वहाँ से जब पिंडी से निकले तो तकरीबन आप 12 साढ़े 12 बजे निकल आएँ, ताकि आप राम पे पूरे रोशनी पहुँचे। और आपको पॉइंट ढूंढने में, कहीं पूछने में थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, मुश्किल है रास्ता, इतना आसान नहीं है। अभी वीडियो में आसान लग रहा है, लेकिन जब आदमी याद में आता है तो आगे काफ़ी सारे टर्न मिलते हैं, मोड़ मिलते हैं, तो फिर आदमी कंफ्यूज हो जाता है। तो ये भी शिकारी बैठे हुए हैं, मेरा हाल है पानी शानी का इंतज़ार कर रहे हैं। ये चेक करें, और शिकारी चेक की है, कैसे खूबसूरत शिकारी हैं। और ये बिल्कुल हम बैठे थे इस जगह पे, ये उल्टे हाथ, जैसे ही हम अंदर हुए ना, हमें पॉइंट नहीं मिला तो हम ये उल्टे हाथ पे बैठ गए थे। क्योंकि वीडियो ये पुरानी बनी हुई है, तो हम बाद नहीं बनी है, तो बाद में हम यहाँ पे उल्टे हाथ पे आके बैठ गए थे। इस जगह पे हम बैठे थे, लेकिन क्या है कि उस वक्त हमें पता ही नहीं था कि हमें जिस बंदे ने बुलाया था उस बंदे ने पॉइंट किसी और को दे दिया और हमें ख्वारी में डाल दिया। और मेन पॉइंट जो है ना, ये हारिस भाई के यहाँ पे कज़न बैठे हुए थे इस जगह पे, ये स्टार्टिंग पे। तो हम बैठ जाएंगे वो अगर तोड़ एंड पे जाएंगे बिल्कुल पानी के ऊपर, वो है जी मेन पॉइंट। वहाँ पे लोगों को अच्छा शिकार हो रहा था और हमें भी बस शुक्र है अच्छा शिकार हो गया था मुझे, लेकिन मेरी जालियाँ कुतरी गई थी, वो कच्छू शच्छू आ गया था, कोई इस तरह का मामला हो गए थे मेरे साथ। तो फिर वो दाने जो मैंने पकड़े थे 18-19 दाने, वो सारे निकल गए। 6 दाने टोटल मुझे मिले, 4 दाने मैं घर ले आया था और 2 दाने उधर हारिस भाई के कोई दोस्त थे, शगिर थे, उन्हें दे दिए थे। मैंने कहा जी आप भी एंजॉय करें, खाएं, क्योंकि उन्हें एक ही दाना लगा